आज हम ऐसा पाउडर बना रहे हैं जिससे अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। होममेड इम्यूनिटी बूस्टर जो आपको इतना स्ट्रांग बना देगा, ना आपको कभी सर्दी जुकाम होगा, आपकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। मोस्टली आप कभी बीमार नहीं पड़ सकते। आइए बनाना शुरू करते हैं। ठंड का मौसम आ गया है, इम्यूनिटी कम हो जाती है और बोल रहे हैं कि अभी सेकेंड कोरोना का भी कुछ आने वाला है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमारी इम्यूनिटी बढ़ानी चाहिए। तो मैंने क्या किया है, एक इम्यूनिटी पाउडर बना रहे हैं हम। तो मैंने उसमें क्या क्या किया लिया है, ये 6 चम्मच सौंफ है, अपनी बड़ी सौंफ, और 3 चम्मच साबुत धनिया है। गैस ऑन कर देती हूँ जब तक पैन गरम हो जाएगा। ये 3 चम्मच जीरा है और ये सारी चीज़ें अपने घर में रहती ही है। ये 2 चम्मच छोटी हरी इलायची, 1 टुकड़ा दालचीनी का, और ये 1 चम्मच साबुत काली मिर्ची और 8-10 लौंग है। इनको हम रोस्ट कर लेंगे। ये पूरा पाउडर जो है ना, विटामिन सी से भरपूर है, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग करता है। वो बिल्कुल होममेड इम्यूनिटी बूस्टर है ये, और एकदम इजी है। ये देखो, ये सारी चीज़ें तो हमारे घर में रहती ही है, हमारे किचन में। बड़े बूढ़े कह के गए ना, हमारा किचन ही औषधालय है। तो उसमें सारी औषधियाँ अपने किचन में रहती ही है। ज़्यादा नहीं भुनना है, जैसे अपने को थोड़ा उसका हल्का सा जो मॉइस्चर रहता है ना चीज़ों में, वो निकालना है। नहीं तो कलर चेंज नहीं करना है अपने को। हाँ, मीडियम लो फ्लेम पे हमें भूनना है, जैसे उसका अरोमा आ जाए, फ्रेग्रेंस पूरा निकल जाए अपना। आपके यहाँ कैसा मौसम है? ठंड ज़्यादा है कि कैसी है? हमारे यहाँ तो अभी मिक्स मौसम चल रहा है थोड़ा। दिल्ली में जैसे बता रहे हैं कि कोहरा है बिल्कुल। मॉर्निंग में एकदम ठंडी रहती है, दोपहर में कड़क धूप, और शाम के बाद थोड़ी ठंडी बढ़ जाती है। देखिए, ये इस प्रकार से ये हमारा भुन गया है। ये हम गैस ऑफ कर देंगे। इसे अभी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद कुछ चीज़ें और मिलाएंगे हम इसमें। देखिए, मैंने इसे थोड़ा ऐसे पीस लिया है। अब इसमें और थोड़ी चीज़ें डालेंगे हम। 1 चम्मच अदरक का पाउडर, और अपने यहाँ जो ये बहुत गुणों से भरपूर इसी हल्दी रहती है, वो 6 चम्मच डाल के इसे फिर से मिक्सी चला देंगे। हमारा इम्यूनिटी पाउडर तैयार हो जाएगा। मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ इसे। ये हमारा सर्वगुण संपन्न तैयार है इम्यूनिटी पाउडर। अभी आप बोलेंगे इसे बना तो लिया, अभी इसे यूज़ कैसे करना है? तो मैं बताती हूँ इसे कैसे यूज़ करना है। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, हम जो भी सब्जियां बनाते हैं, तो ऊपर से गरम मसाला डालते हैं ना, उसके जैसा हम ये सूखी सब्जियों में भी जैसे हम मसाला डालते हैं, तो थोड़ा ये भी आधा चम्मच उसमें डाल सकते हैं। नहीं तो अगर आपको वो ऐसा अच्छा नहीं लगता है,
तो क्या करना, मॉर्निंग में आधा ग्लास ऐसे कुनकुना पानी लेना और उसमें 1/4 स्पून ये पाउडर लेना, डाल के से मिक्स कर लेना और मॉर्निंग में पी लेना। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, एक कटोरी में थोड़ा कुनकुना असली घी जो अपने घर में रहता है, 1 चम्मच वो कटोरी में लेके 1/4 टीस्पून ये पाउडर लेके उसमें मिक्स करके आप अर्ली मॉर्निंग पी सकते हैं। तो आपको उससे भी आपकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होगी। तो मुझे लगता है अब तो आपको बिल्कुल देर नहीं करनी चाहिए। किस बात के लिए? ये इम्यूनिटी पाउडर बनाने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर करने के लिए अपने फ्रेंड्स, रिश्तेदार सबके पास ये रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिए। ठीक है, तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके बाय, टेक केयर, लव यू।